हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल साई ऑटोमोबाइल्स में। आज का वीडियो एस-क्रॉस कार के सस्पेंशन से जुड़ी इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड है, जहां पे आप देखेंगे हमारी टीम कौन से पैरामीटर्स और कैसे इस काम को प्रोफेशनली इंस्पेक्ट और वर्क करती है। इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। उसको हमारे साथ में है टीम साई ऑटोमोबाइल के टेक्निकल हेड महेंद्र चौधरी जी, जो इस समय गाड़ी की टेस्ट ड्राइव कर रहे हैं और वो हमें बताएंगे कि गाड़ी में उन्हें क्या लग रहा है कि ये सस्पेंशन में इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, कौन सी आवाज़ें हैं, कैसे वो आइडेंटिफाई करेंगे, वो बताएंगे हमें। महेंद्र, बताइए इसमें क्या लग रहा है आपको कि इसमें कौन सी आवाज़ें हैं जिससे आपका अंदाज़ है कि ये सस्पेंशन का प्रॉब्लम है? इसमें जो है स्टेबलाइजर, बूस्ट एंड लिंक रोड के दिख रहे हो आज। ओके हाँ, बाकी क्या है वो रैम पे लगाने के बाद ही मालूम पड़ेगा, बाकी का चेक करने के बाद ही। ओके इससे भी स्टीयरिंग का चेक करना पड़ेगा मुझे। स्टीयरिंग घुमा के देखेंगे या कच्चे रास्ते पे लेके देखेंगे, तो आइडिया आएगा और कुछ आवाज़ है या नहीं है। ओके फिर जाएंगे हम कच्चे रास्ते की तरफ जाएंगे अभी। ओके हमें सस्पेंशन चेक करने के लिए अलग अलग रोड सरफेस पे गाड़ी चला के देखना बहुत ज़रूरी होता है। गाड़ी को ख़राब रास्ते पर ड्राइव करके कोशिश करेंगे जानने की कि इसमें सस्पेंशन में क्या क्या आवाज़ है। जैसे कि हम जा रहे हैं खराब रास्ते की तरफ, क्या क्या आवाज़ है, स्टीयरिंग में है या नहीं है आवाज़, वो चेक करेंगे। जैसे क्रैक हो गया, शॉक ऑब्जर्वर हो गया, उसमें कितना क्या है, प्ले कैसा चेक करेंगे, वो कहाँ से आवाज़ आ रहा है वो देखना पड़ेगा। आवाज़ तो है काफ़ी ज़्यादा इसमें। गाड़ी के अंडर कैरेज से काफ़ी अलग अलग तरह की आवाज़ें आ रही हैं, जिससे एहसास हो रहा है कि इसके सस्पेंशन में कई तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, जो हम इसको रैम पे डालने के बाद में हम इसको इंस्पेक्ट करेंगे और फिर हमें पता चलेगा कि इसमें क्या क्या तकलीफें हैं। बेसिकली सस्पेंशन कैसे चेक करते हैं, ये मेरा सीनियर टेक्नीशियन है रंजित, ये आपको बता देगा कि सस्पेंशन कैसे चेक करते हैं। अपन प्रॉपरली R&D इसमें करेंगे और कस्टमर को कैसे क्या क्या दिक्कत है वो अपन उनको समझा देंगे। जैसे कि व्हील बेरिंग चेक कर रहा है, अभी व्हील बेरिंग का रफनेस कैसा है? व्हील बेरिंग परफेक्ट है? ओके सर, व्हील बेरिंग परफेक्ट है? ओके। ओके, ठीक है। अभी ये और शॉक ऑब्जर्वर, शॉक प्ले थोड़ा ओके, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शॉक ऑब्जर्वर में काफ़ी प्ले लग रहा है, तो अपन कस्टमर को बता देंगे कि शॉक ऑब्जर्वर में काफ़ी प्ले है तो ये रिप्लेस करना पड़ेगा। तो उसकी कॉस्टिंग क्या है, क्या नहीं है, क्या क्या रिप्लेस करना पड़ेगा, वो मैं आपको कस्टमर को बता देता हूँ। अभी टायर खोल के गाड़ी लिफ्ट अप करेंगे, उसके बाद नीचे का जो भी सस्पेंशन है वो प्रॉपरली चेक करके कस्टमर को रिकमेंड करेंगे। लिफ्ट अप हो गया है, अभी नीचे का जो भी सस्पेंशन है वो पूरे रंजित भाई चेक करेंगे और मुझे बता देंगे। बेसिकली अभी ये लोराम चेक कर रहा है, लोराम में काफी प्ले है क्या नहीं वो देखते हैं। ये लिंक रॉड है, लिंक रॉड का प्ले चेक कर रहे हैं अभी अपन। ग्रोथ बैलेंस Okay. उसमें प्ले है, कैलिपर Okay. में थोड़ा प्ले है बट ब्रेक पैड ओके। Okay. लोराम का राइट का थोड़ा सा माइनर बुश कट है, ओके बाकी प्ले वगैरह नहीं है। स्टट में ज्यादा प्ले है सर, ओके लिंक रोड बैलेंस और बुश में प्ले। ओके। तो गाइस, यूजुअली अपन जब भी टेक्नीशियन रिपोर्ट निकाल देता है, एनालाइज होने के बाद हम लाइव फोटो वीडियोज अपडेट कस्टमर को भेज देते हैं। लेकिन अभी अपने जो इस गाड़ी के कस्टमर है वो कस्टमर लॉज में ही वेटिंग कर रहा है, तो उनको मैं यहाँ पे फिजिकली दिखा दूंगा क्या क्या दिक्कत है गाड़ी में और उसका अप्रूवल मैं फिजिकली यहीं पे ले लूंगा। बेसिकली आपने देखा कि कस्टमर को मैंने जो गाड़ी में काम है सस्पेंशन का वो पूरा बता दिया है। अभी वही अप्रूवल कस्टमर ने दिया है, मैं टेक्नीशियन को बता देता हूँ, उस हिसाब से अपन काम करेंगे। बेसिकली गाइस, आप चेक कर देख रहे हो कि ये लोराम रिप्लेस किया हुआ है, लिंकेज बैलेंस और बुश अभी रिप्लेस कर रहे हैं। ये सारे जूने सामान है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी सामान अपन रिप्लेस कर रहे हैं वो सारे जेन्युइन पार्ट्स है। ये लोराम का था और ये स्टड का है। ये सारे MGP पार्ट्स है। और कैसे इंस्टॉल होता है, कहाँ पे इंस्टॉल होता है, वो मैं आपको वीडियो में कवर कर देता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एस-क्रॉस मॉडल एक डीजल मॉडल है और हम एक्सपीरियंस के बेसिस पे कुछ चीज़ें हम कस्टमर को सजेस्ट करते हैं। जैसे कि ये गाड़ी लगभग 1 लाख किलोमीटर के आसपास चल चुकी है, तो इसके अंदर एक थर्मोस्टेट वाल्व आता है जो कि रिप्लेस करना काफ़ी ज़रूरी रहता है। कार को अगर ब्रेकडाउन सिचुएशन से बचाना है तो कुछ हम अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे कस्टमर को रिकमेंड करते हैं। अगर कस्टमर उसके लिए तैयार हो गए तो हम उसे आगे चल के रिप्लेस करते हैं। आप आगे देखेंगे कि हम उस पार्ट को कैसे रिप्लेस कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है थर्मोस्टेट वाल्व। बेसिकली इसका जो काम होता है ये वही होता है कि जो इंजन के वाटर जैकेट्स में गर्म हुआ जो कूलेंट है उसको सर्कुलेट करके फिर से रेडिएटर की तरफ भेजना, जहाँ पर वो कूलेंट गर्म कूलेंट ठंडा होगा। कई बार हाई प्रेशर के चलते थर्मोस्टेट के अंदर का जो वाल्व है आप देख सकते हैं ये डैमेज हो जाता है, तो इसे रिप्लेस करना ज़रूरी हो जाता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कार का पूरा काम फिनिश हो गया है और हम लोग इसकी एक रोड टेस्ट पे आ गए हैं, जहाँ पे फिर से हम कार को इवन रास्ते पे और एक कच्चे रास्ते पर टेस्ट ड्राइव करके देखेंगे और फील करेंगे इसमें कि और किसी तरह का एबनॉर्मल नॉइज़ है या नहीं। हमारे टेक्निकल हेड महेंद्र हमें बेटर तरीके से एक्सप्लेन करेंगे इस चीज़ को। जैसे कि हमने सुबह ट्रायल मारा था तो स्टेबलाइजर बूस्ट एंड लिंक रॉड का आवाज आ रहा था, साथ साथ में शॉक ऑब्जर्वर का आवाज था। तो हमने अभी फिलहाल डाल दिया नया, मुझे बस ट्रायल मार रहे हैं, तो अभी तो फिलहाल अच्छा लग रहा है, मुझे बराबर है। दोस्तों, सस्पेंशन या गाड़ी में किसी भी तरह की आवाज़ रहेगी तो वो हमेशा से कच्चे रास्ते पे आइडेंटिफाई करना आसान हो जाता है। जब हमने गाड़ी को इस मॉर्निंग में टेस्ट ड्राइव किया था तब इसके नीचे से काफ़ी अलग अलग तरह की आवाज़ें आ रही थी, जिसमें ये आइडेंटिफाई करना मुश्किल था कि सस्पेंशन के कौन से हिस्से में तकलीफ़ है। सस्पेंशन एक सिस्टम का नाम होता है जिसमें अलग अलग पार्ट्स जुड़े हुए रहते हैं, जैसे कि स्ट्रट असेंबली हो गया, लोअर आर्म हो गया, लिंक रॉड हो गया, स्टेबलाइजर बार बुश हो गया। सो ऐसे में आपने वीडियो में देखा कि अलग अलग तरह के पार्ट्स हमने रिप्लेस किए, जिसकी वजह से काम करने की बात की जो टेस्ट ड्राइव है वो काफ़ी स्मूथ हो गई है। साथ ही एक चीज़ और ध्यान देने वाली थी, जितने भी हमने स्पेयर्स रिप्लेस किए सारे के सारे मारुति जेन्युइन पार्ट्स थे।
लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं, जरा थर्मोस्टेट वाल इसके रिप्लेस किए थे हमने, तो उसके लिए टेस्टिंग के लिए जा रहे हैं लॉन्ग लंबा थोड़ा। ये ना सर हमने 5 से 6 किलोमीटर गाड़ी चला दी अपने। अभी इसमें अगर थर्मोस्टेट का प्रॉब्लम आता था ना, आना चाहिए था, अभी तक गर्म हो जाता था। अच्छा तो फैन चल गया होगा, हमें पता फैन नहीं। चालू हो गया है, फैन चालू हो जाता है, उसके बाद सर्कुलेशन चालू हो जाता है कूलेंट का। ठीक। इसका थर्मोस्टेट टूटता कैसे मालूम है सर? जैसा अगर थर्मोस्टेट टूटा है बाई चांस अपना, और गाड़ी भागा रहे ना, जैसे 60-70 क्रॉस करेंगे, रेस जैसे होएगा गाड़ी वैसे वो हीट हो जाएगा, तुरंत क्या हो जाएगा? ओवर हीट हो जाएगा फटक से। काटा जो है ना हाँ तुरंत हाई की तरफ बढ़ जाएगा। समझ गया। वो बड़ी डेंजरस चीज है। हाँ, ओवर हीट के कारण जो है आपका हेड गैस्केट भी जा सकता है, जो कुछ भी हो सकता इंजन है, सीज हो सकता है। समय पे उसको नहीं रोकोगे तो कुछ समय पे नहीं रोकेंगे तो कुछ भी हो सकता है। हमारी पूरी ट्रायल पूरी हो चुकी है, अभी हम वर्कशॉप के अंदर एंटर हो रहे हैं। बाकी क्या क्या है चेक करेंगे, कूलेंट लेवल वगैरह। हमारा कूलेंट लेवल यहाँ पे बराबर है। तो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ में जिस गाड़ी का आपने वीडियो देखा, उसके ओनर भी हमारे सामने ही है और हम उनसे ही पूछेंगे कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। वैसे तो वो हमारे काफ़ी रॉयल कस्टमर है और आपको जान के बहुत सरप्राइज फील होगा कि वे हमारे वर्कशॉप से लगभग 50 किलोमीटर दूर कोलाबा से हमारे पास में ट्रैवल करके यहाँ पर आए। आइए हम उनसे जानते हैं कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा और इतना दूर से वो क्यों आए हमारे पास में। सर, मैं वैसे 2-3 साल से आपकी सर्विसेज जो है यूज़ कर रहा हूँ, आपकी वर्कशॉप की, और मुझे गाड़ी चलाते कुछ 20-25 साल हो चुके हैं एंड मैं रेगुलरली गाड़ी यूज़ करता हूँ डेली बेसिस में। तो मेरी मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट जो है वो काफ़ी रहती है। 2-3 साल से जब से मैंने आपकी वर्कशॉप से सर्विस करानी शुरू की है, तो मैंने ये देखा है कि आपकी जो क्वालिटी ऑफ सर्विस इज़ वेरी हाई। थैंक यू सो मच सर। एंड रिलायबिलिटी जो है आपकी, द क्वालिटी ऑफ वर्क दैट यू अंडरटेक एंड ऑल्सो द स्कोप ऑफ वर्क, कि किसी भी गाड़ी में क्या डिफेक्ट है, क्या ठीक करना है, किसकी ज़रूरत है, किसी की नहीं है। तो मुझे ये लगा कि इफ़ आई हैंड ओवर माई कार टू यू, तो आई कैन रेस्ट अश्योर्ड के आप उसकी बहुत अच्छी तरह से मेंटेनेंस करोगे। थैंक यू सर। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए फिर मैंने, अभी मेरी गाड़ी का एक मेजर मेंटेनेंस होने वाला था, तो मेरे पास ऑप्शन थी। कोलाबा के पास बहुत सारी मारुति की ऑथराइज वर्कशॉप्स हैं। ओके। इनफैक्ट मैंने वहाँ पे इनका एड्रेस वगैरह पता किया, बात भी की इनसे, बट फिर मुझे एहसास हुआ कि शायद मुझे आपके जैसी सर्विस क्वालिटी जो है वहाँ से नहीं मिल पाएगी, रिलायबिलिटी एंड जो ट्रस्ट मैंने आपने पाया। सो आई वांटेड टू कंटिन्यू दैट, और आई फाउंड इट वर्थ कि मैं अगर 1.5 घंटा गाड़ी ड्राइव करके यहाँ पे आऊँ, तो मुझे लगता है कि इट वाज टोटली वर्थ। थैंक यू सो मच सर, वी रियली अप्रिशिएट आप फॉर काइंड वर्ड्स। थैंक यू दोस्तों, आपने सुना सर से कि उन्हें हमारे पास में इतना दूर से वो क्यों ट्रैवल करके आए। थैंक यू वंस अगेन। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू सर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और प्लीज़ आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बहुत जल्द मिलेंगे और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए ड्राइव सेफ एंड हैप्पी मोटरिंग।